तो फ्रेंड्स आपको करना क्या होगा भाई, ऐसे आपको 2 वायर ले लेना है। ऐसे देख सकते हो मैंने एक कॉर्ड वायर लिया है और मैंने एक यहाँ पे नॉर्मल वायर लिया है। तो आप नॉर्मली दे सकते हो, मेरे पास कॉर्ड वायर था तो मैंने कॉर्ड वायर लिया। तो यहाँ पे